Hello and welcome students to our YouTube channel Kalyani Education. Today we will explain the chapter The Sneeze and written by Anton Chekhov. The chapter lies in the textbook Class 10th Mpboard General English Lesson 5. Let's start the explanation. One beautiful evening, Ivan Chervyakov, a minor official, was sitting in the opera house watching a famous opera. एक ब्यूटीफुल इवनिंग में इवान चर्व्याकोव एक पर्सन है जो कि एक माइनर ऑफिशियल है जिसकी जॉब कैसी है, एक ऑफिशियल की है लेकिन कुछ लोअर पोस्ट है इसलिए उसको माइनर बोला है. वॉज सिटिंग इन द ओपेरा हाउस. ओपेरा हाउस क्या होते हैं? थिएटर वेयर प्लेज आर प्रेजेंटेड एंड इनेक्टेड. एक ऐसा थिएटर जहाँ पर सामने से कुछ लोग आके एक ड्रामा प्ले करते हैं और बहुत सारे लोग सीट पर बैठ के वहाँ देखते हैं. वो एक ओपेरा हाउस होता है. वहाँ पर बैठकर वो जो चर्व्याकोव है वो भी एक ओपेरा हाउस में बैठ के ओपेरा देख रहा है, कोई फेमस ओपेरा. As he sat there, he felt extremely relaxed and happy. जैसे वो वहाँ बैठा हुआ था वो बहुत ही ज़्यादा extremely relaxed, बहुत ज़्यादा relaxed feel कर रहा था, बहुत ज़्यादा happy feel कर रहा था. But suddenly his face grew wrinkled, his eyes rolled, and he held his breath. He took off his glasses, bent forward, and hark-shoo, he sneezed. So what happens? वो बहुत ज़्यादा रिलैक्स तो था ही लेकिन सडनली उसका फेस जो था वो अचानक से wrinkled होने लगा, सिकुड़ने लगा. उसकी जो आंखें थी वो रोल्ड होने लगी, घूमने लगी. एंड ही हेल्ड हिज ब्रीथ. उसने अपनी सांस को रोका. अपने ही टुक ऑफ हिज ग्लासेस, अपने चश्मे को उतारा. एंड बेंट फॉरवर्ड, आगे की ओर झुककर उसने क्या किया? हाक्शू यानी कि छींक दिया. ही स्नीज्ड. स्नीज्ड का मीन क्या होता है? स्नीज टू हैव एयर कम सडनली and nosily out through your nose and mouth in a way that you cannot control. आपकी नाक और मुंह से हवा का निकलना जिसको आप कंट्रोल नहीं कर पाते हैं उसको बोलते हैं छींक. Now sneezing is not prohibited to anyone. क्या होता है कि किसी के लिए भी छींकना प्रोहिबिटेड नहीं होता है. प्रोहिबिटेड मीन्स टू स्टॉप समथिंग फ्रॉम बीइंग डन और यूज्ड स्पेशली बाय लॉ. किसी भी चीज को करने से रोकना क्या होता है? प्रोहिबिशन. स्पेशली लॉ के द्वारा अगर आपको कुछ गलत काम करने से रोका जाता है तो एक तरह से प्रोहिबिशन है. लेकिन हमारे छींकने पर तो कोई रोक नहीं है. तो स्नीजिंग इज नॉट प्रोहिबिटेड टू एनीवन. किसी के लिए भी रोकी नहीं जाती. peasants sneeze and chiefs of police sneeze and even politicians sneeze. Everyone sneezes. तो यहाँ पर बोलते हैं कि जो peasants हैं, peasants means farmer हैं, वो स्नीज करते हैं, वो छींकते हैं. जो चीफ्स ऑफ पुलिस नहीं होते हैं वो भी छींक लेते हैं भाई. इलेक्ट्रिशियन तक छींकते हैं, हर कोई छींकता है. नेचुरली, प्राकृतिक रूप से चर्व्याकोव डिड नॉट फील एम्बैरेस्ड एट व्हाट ही हैड डन. नेचुरली क्या है? चर्व्याकोव को जरूरत नहीं थी एम्बैरस होने की. एम्बैरस क्या होता है? अनकंफर्टेबल फील करने की, कि उसने ओपेरा हाउस में बैठा था और उसने छींक दिया. लेकिन उसने ऐसा फील किया, उसने अपने आप में शर्मिंदगी महसूस की. क्यों? देखेंगे. He wiped his nose with his handkerchief and glanced about him politely to make sure that he had not disturbed anyone by his sneeze. He wiped, उसने पोंछा. Wipe means क्या होता है? To rub a surface, एक surface को rub करना, और with a cloth in order to remove liquid from it, किसी भी लिक्विड को साफ करने के लिए. उसने अपनी नाक पोंछी. एंड विद हिज हैंडकरचीफ, अपने रुमाल से. एंड ग्लैंस, ग्लैंस का मीन्स होता है टू लुक क्विकली एट समथिंग. किसी चीज पर अचानक से आप देखते हैं तो आप उसको ग्लांस बोलेंगे, ठीक है. तो उसने क्या किया? ही एंड ग्लांस, उसने चारों तरफ अचानक से देखा. जैसे नॉर्मली हम लोग छींकते हैं तो जल्दी जल्दी से चारों तरफ देखते कि कोई हमें देख तो नहीं रहा. अबाउट हिम, उसके बारे में. पोलाइटली टू मेक श्योर, धीरे से देखा कि ये देखने के लिए कि इसको कोई उसके छीनने की वजह से कोई डिस्टर्ब तो नहीं हुआ. He had not disturbed anyone by his sneezing. And then he felt deeply ashamed. उसके बाद उसको अंदर से बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी हुई. He saw that an old man who was sitting in front of him. उसने देखा कि एक old man जो कि उसके सामने बैठा हुआ था, him was painfully wiping his bald spot and the back of his neck. ये देखकर उसको बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी हुई कि एक ओल्ड मैन जो कि उसकी सीट के सामने वाली सीट पर बैठा हुआ था
और बड़ा ही पेनफुली पहुंच रहा था बाल्ड स्पॉट, कुछ उसके पीठ पे जो गिरा था स्पॉट उसको पहुंच रहा था, एंड द बैक ऑफ हिज नेक with his glove, अपने gloves के साथ, and muttering something. Mutter means होता है to speak quickly and in a low voice that is not easy to hear. यानी कि हम बोल सकते हैं विस्पर करना या फुसफुसाना, मन ही मन में बड़बड़ाना, muttering. तो उसने अपने मन में कुछ म्यूटरिंग की और उसने अपने पीछे जो स्पॉट हो गया था, जो गिर गया था, वो उसने पहुंचा. He was Chervikov recognized General Brazilov, the Department of Highway. लेकिन क्या हुआ कि उसी टाइम पे चेविकॉफ ने उनको पहचान लिया. ये तो जनरल ब्रिजलॉफ है डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज के, और मैंने इनके ऊपर छींक दिया. आई स्नीज्ड ऑन हिम, थॉट चेविकॉफ. और चेविकॉफ ऐसा सोचता कि मैंने इनके ऊपर छींक दिया. ही इज नॉट माई चीफ बट स्टिल इज इट इज ऑकवर्ड, आई मस्ट अपोलोजाइज. उसने कहा ना केवल मैंने छींका, ये ऑकवर्ड तो था ही, बहुत अजीब था, बल्कि मुझे इसके लिए उनसे अपोलोजाइज भी करना चाहिए. तो awkward means होता है disgraceful and apologize means होता है to say that you are sorry for doing something, यानी माफी मांगना. चर्विकॉफ cleared his thought, चर्विकॉफ ने अपना गला साफ किया जैसे नॉर्मली हम बात करने से पहले करते हैं. shifted himself forward, अपने आप को आगे बढ़ाया, and whispered in the general's ear, और जनरल के कान में आगे जाके सीट पे फुसफुसाया. I beg your pardon, your excellency sneezed on you. I accidentally, never mind, never mind. So क्या होता है जब वो आगे जाके उनके कान में फुसफुसाता है, I beg मांगता हूँ, your pardon आपसे माफी, your excellence. Excellence is a term जिसमें हम किसी को a little given to certain high official of state. एक हम बुलाते हैं जैसे किसी को सम्मान से बुलाने के लिए जो वर्ड यूज किया जाता है वो है एक्सीलेंस. अपने से बड़े हैं वो इसीलिए. और एक हाई कमीशन भी है, हाई चीफ भी है. sneezed on you, I accidentally. उसने बोला कि मैंने एक्सीडेंटली यानी अचानक से आपके ऊपर छींक दिया, जानबूझकर नहीं छींका. नेवर माइंड, नेवर माइंड, इसको आप माइंड ना करें. फॉर हेवन सेक, एक्सक्यूज मी, मतलब हेवन सेक यानी भगवान की कसम या स्वर्ग की कसम. एक्सक्यूज मी, आई डिडंट मीन टू, मेरा ऐसा करने का मतलब नहीं था. चर्विकॉफ उनसे बार बार ऐसा बोलता है. ओ शिट, सिट डाउन प्लीज. ऐसा कौन बोलता है? चर्विकॉफ के जो चीफ हैं वो ब्रिजलॉफ. लेट मी लिसन टू व्हाट इज बीइंग सेड, मुझे सुनने दो कि वो क्या कह रहा है, ओपेरा जो चल रहा है उसमें क्या कन्वर्सेशन चल रहा है वो देखने दो. चर्विकॉफ वाज टेरिबली कंफ्यूज्ड. ही स्माइल्ड idiotically and began watching the opera again. चर्विकॉफ टेरिबली कंफ्यूज, बहुत ज्यादा भयंकर तरीके से कंफ्यूज हो गया. ही स्माइल्ड, उसने स्माइल की कैसे? idiotically. idiotically मीन्स क्या होता है? इन ए स्टूपिड वे, पागलों की तरह हंसता है. एंड बिगेन वॉचिंग द ओपेरा अगेन, ओपेरा देखने लगता है. ही लुक्ड एट द स्टेज बट नो लॉन्गर फेल्ट हैप्पी. वो स्टेज की तरफ देखता है लेकिन अब उसको अच्छा नहीं लग रहा है जैसे वो स्टार्टिंग में फील कर रहा था. एंजाइटी वॉज बिगिनिंग टू ट्रबल हिम. एंजाइटी मीन्स होता है फीलिंग ऑफ वरी और नर्वसनेस. आपके अंदर कोई अगर चिंता है तो आप उसको क्या बोलेंगे? एंजाइटी. उसकी एंजाइटी शुरू हो गई जो उसको परेशान करने लगी. ड्यूरिंग द नेक्स्ट इंटरवल, अगले इंटरवल तक, ही अप्रोच्ड जनरल ब्रिजलॉफ एंड मरमर्ड. वो फिर से जनरल ब्रिजलॉफ के पास पहुंचा. एंड मरमर्ड, मरमर्ड का मीन्स होता है टू से समथिंग इन सॉफ्ट क्वाइट वॉइस या विस्पर, कोई धीमी सी आवाज में कुछ बोलना. आई स्नीज्ड ऑन योर एक्सीलेंसी, एक्सक्यूज मी. फिर से वही बोलने लगा उनके पास जाके, मैंने आपके ऊपर छींक दिया, मुझे माफ करें, ऐसा कर. यू सी आई डिड नॉट डू इट, आपने देखा मैंने ऐसा नहीं किया, ऐसा ऐसा करके वो बोल रहा था. ओह इनफ ऑफ दैट, ब्रिजलॉफ कहते हैं, ओह इनफ ऑफ दैट, आई हैड ऑलरेडी फॉरगॉटन अबाउट इट एंड यू कीप ऑन एट द सेम थिंग, सेड द जनरल impatiently, twitching in his lower lip. तो ट्विचिंग का मीन होता है मेक अ सडन अनकंट्रोल्ड मूवमेंट. जैसे हम गुस्से में अपना हॉट दबा लेते हैं ना, वो जो मूवमेंट होती है वो है ये. तो जनरल विजिलॉफ ऐसे गुस्से में ऐसे दबा के बोलते हैं इनफ दैट, बहुत हुआ. आई हैड ऑलरेडी फॉरगॉटन अबाउट इट, मैं इसके बारे में भूल चुका हूँ. यू कीप ऑन एट सम, तुम कुछ और देखो अब. एंड सेड द जनरल इम्पेशेंटली, धैर्य नहीं था उनके अंदर, तेजी से गुस्से में ऐसा उन्होंने बोला. He says he has forgotten it. उन्होंने कहा वो भूल चुके हैं. But there is a malice in his eyes. चर्विकॉफ सोचता है कि वो सब कुछ भूल चुके हैं लेकिन कुछ ना कुछ मैलिस है. The wish to harm other, जो एक ऐसी इच्छा जो दूसरों को हार्म करती है.
उनके अंदर उनकी आंखों में मुझे ऐसी इच्छा दिखी है कि वो इस बात से खुश नहीं है। थॉट चेबिकॉफ ऐसे सोचता है, ग्लांसिंग एट द जनरल सस्पिशियसली, और वो ग्लांस कर रहा है, उनको देख रहा है जनरल को सस्पिशियसली, ऐसे शक भरी निगाहों से। ही वॉन्ट इवन स्पीक, वो बोलना नहीं चाहता। आई मस्ट एक्सप्लेन इट, आई डिडंट मीन इट। वो फिर सोचता है कि मैं उनको बताऊंगा कि मेरा ऐसा करने का कोई उद्देश्य नहीं था। दैट स्नीजिंग इज अ लॉ ऑफ नेचर, कि स्नीज करना एक लॉ ऑफ नेचर है। और एज ही माइट थिंक आई वॉज स्पिटिंग, इफ ही डजंट थिंक सो नाउ ही विल लेटर। तो फिर वो फिर सोचता है कि मैं उनको बताऊंगा कि ये नेचुरल लॉ है, हर कोई सीखता है। और स्पिटिंग के बारे में जो उसने उसकी छींक से जो थूक निकला था, या जो निकला था, जो उनके गले पर चिपक गया था, उसके बारे में मैं उन्हें बताऊंगा कि ये सब नेचुरल है। ऑन रीचिंग होम, घर पहुंचने के बाद चेरविकोव टोल्ड हिज वाइफ अबाउट द इंसिडेंट, अपनी वाइफ को इस इंसिडेंट के बारे में बताता है। शी वॉज अलार्म्ड एट फर्स्ट, but when she learned that Brizilov was not her husband's chief, she felt reassured. Means होता है reassured का means होता है set somebody's mind at rest. मतलब कुछ आप जब थोड़ी देर बाद रिलैक्स होकर कुछ सोचते हैं, उसको बोलते हैं रीअश्योर्ड। तो क्या होता है, जब वो अपने घर पहुंचता है, अपनी वाइफ को इस इंसिडेंट के बारे में बताता है, तो पहले अलार्म एट फर्स्ट उसने इतने ध्यान नहीं दिया, बट जब उसको ऐसा उसने रीअश्योर्ड किया खुद को, तो उसको पता चला कि उसके हस्बैंड का चीफ है। तो स्टिल यू मस्ट गो एंड अपोलोजाइज, उसकी वाइफ बोलती है। शी शेयर्ड ही माइट थिंक यू डू नॉट नो हाउ टू बिहेव इन सोसाइटी, वो बोलती है वो सोचेंगे कि तुम्हें ये नहीं पता कि सोसाइटी में बिहेव कैसे किया जाता है। दैट्स जस्ट इट, बस यही है। सेड चेबिकोव, चेबिकोव ने कहा, आई हैव अपोलोजाइज्ड बट ही एक्टेड सो क्यूरियसली, वो बोला कि मैंने माफी मांगी थी, लेकिन उन्होंने मुझे काफी क्यूरियसली मुझे देखा, ऐसा ही बिहेव किया। He didn't say anything sensible, but then there no time for conversation. मुझे नहीं लगता कि कुछ भी सेंसिबल उन्होंने कहा, बट देयर इज अ नो टाइम टू कन्वर्सेशन, वहाँ पर कन्वर्सेशन करने का भी टाइम नहीं था। द फॉलोइंग डे चेबिकोव shaved, wore his new uniform and went to Brizilov's office and to explain things to him. अब अगले दिन चेबिकोव तैयार होता है, शेव करता है और यूनिफॉर्म पहन के, नई यूनिफॉर्म पहन के ब्रिजलॉव के ऑफिस जाता है उनको एक्सप्लेन करने के लिए जो लास्ट डे उसके साथ हुआ था। इन द जनरल्स रिसेप्शन रूम, जो जनरल का रिसेप्शन रूम है, वहां पहुंचता है। देयर वाज अ लार्ज क्राउड ऑफ petitioners and sitting at a large table in the center of the room was the general who had already begun his reception. So petitioners means क्या होता है, a person who organized a petition. जिन लोगों ने याचिकाएं दायर की हैं उनको क्या बोला जाता है, पेटिशनर्स। तो वो जब उनके ऑफिस पहुंचता है तो वो देखता है एक रूम है जिसमें बहुत ज़्यादा क्राउड है, और उसके लार्ज टेबल पे, बहुत बड़ी टेबल के सेंटर में, रूम के सेंटर में एक बहुत बड़ी टेबल है जिसके बीच में वो बैठे हुए हैं। और ही हैड ऑलरेडी बिगन हिज रिसेप्शन, और आफ्टर ही हैड interrogated several of the petitioners, the general raised his eyes to Chervik. बहुत सारे पेटिशनर से बात करने के बाद उसने अपनी आंखें उठाई ब्रिजलॉफ ने ऊपर की तरफ, तो उन्होंने चेरविकोव को देखा। यह अब चेरविकोव शुरू हो जाता है। Yesterday at the opera house, if you remembered, your excellency, the little official began, I sneezed at ... accidentally sputtered on you, excuse। तो वो सारी बातें वो कल जो उसके साथ हुई उसने उनको एक्सप्लेन की दोबारा से। ब्रिजलॉफ थे, उनका क्या रिएक्शन था, यू आर टॉकिंग अबाउट द सेम थिंग अगेन, तुम फिर से वही चीज की बात दोबारा कर रहे हो। व्हाट नॉनसेंस, क्या बकवास है। व्हाट कैन आई डू फॉर यू, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ। तो चेरविकोव टर्न पेल, चेरविकोव कैसा हो गया, पीला पड़ गया। एंड ही वॉन्ट स्पीक टू मी, he will not speak to me. He said to some himself, that means he is angry. I must explain the whole things to him. तो वो सोचता है कि ये मुझसे तो कुछ कह नहीं रहे हैं, खुद से ही बोले जा रहे हैं, लगता है कि वो मुझसे गुस्सा है और मुझे उनको सारी चीजें फिर से एक्सप्लेन करनी चाहिए। When the general had finished his interview with the last petitioner and was leaving, Chevikov stepped up to him and murmured. तो जैसे ही उन्होंने सारे के सारे पेटिशनर से बात कर खत्म की और छोड़ने को हुए ऑफिस, तभी चेविकॉफ ने फिर से स्टेप अप किए, फिर से कदम आगे बढ़ाए उनकी तरफ और मरमर्ड, कुछ फिर से उसने फुसफुसाया। योर एक्सीलेंसी, इफ आई डेयर टू ट्रबल
you. It is only, I can assure you, from a feeling of repentance. I did not sneeze on purpose. Your Excellency must know that. फिर से उसने वही सारी बातें रिपीट की. Repentance means क्या होता है? Feeling sorry for doing something wrong. The general made a fearful face and moved his hand in despair. You are simply joking. फिर से वही fearful एक भयानक सा फेस बनाते हैं और अपने हाथ को घुमाते हुए बोलते हैं, क्या तुम मजाक कर रहे हो सर? ही सेड. चेरविकॉफ बोलता है डिसअपियरिंग बिहाइंड द डोर. और क्या करता है चेरविकॉफ? ऐसा सर बोल के गेट के पीछे चला जाता है. ही सेज आई एम जोकिंग. वो बोल रहा है कि मैं मजाक कर रहा हूँ. थॉट चेरविकॉफ, ऐसा सोचता है. बट देयर इज अ नो जोक अबाउट दिस एट ऑल. इसके बारे में कोई जोक नहीं कर रहा हूँ. ही इज अ जनरल and he can't understand what a common man like me is going through. वो बोलता है कि ये जनरल है और वो नहीं समझ सकते कि कॉमन मैन जो कि मेरी तरह है वो क्या सोच रहा होगा इसके बारे में. आई एम नॉट गोइंग टू बैग दैट मैन्स पार्डन अगेन. अब मैं उस आदमी से माफी मांगने दोबारा नहीं जाऊंगा. आई विल राइट हिम अ लेटर. मैं उनको एक लेटर लिखूंगा. बट आई विल नॉट कम हियर अगेन. मैं दोबारा यहाँ नहीं आऊंगा. Chervikov could not stop thinking about the incident as he walked hard homeward. इसके बारे में सोचना वो बंद नहीं कर पा रहा था और वो अपने घर की तरफ चल दिया. He did not write that letter to the general. उसने लेटर भी नहीं लिखा. He thought and thought. और वो सोचता ही जा रहा था but could not think of anything to write. लेकिन वो सोच नहीं पा रहा था कि मैं क्या लिखूं. He decided to go back to the general the following day and explain everything in person. और मैं अगले दिन फिर जाऊंगा और मैं उनको समझाऊंगा. I came yesterday and troubled your excellency. मैं कल आया था और मैंने आपको परेशान किया था. He murmured as he faced the general, but not with the idea of joking as your excellency remarked. उसने बोला मैंने आपको मजाक करने के बहाने से नहीं किया था. उसने ऐसा रिमार्क किया. I wanted to ask your forgiveness because when I sneezed, I did not dream of joking. वो बोलता है मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ, फॉरगिवनेस चाहता हूँ. और आई डिड नॉट ड्रीम. मैंने सपने में भी नहीं सोचा था ऐसा मजाक करने का. हाउ कुड आई डेयर डू सच अ थिंग. मैं ऐसी चीज़ें कैसे कर सकता हूँ. तो जो वुड बी टू शो नो रिस्पेक्ट फॉर पर्सन. जो कि किसी इंसान की रिस्पेक्ट नहीं करे, ऐसा मैं जोक कभी नहीं कर सकता. फिर से जनरल बोलता गेट आउट, निकल जाओ. रोड द जनरल सडनली क्वेकिंग एंड ग्रोइंग रेड इन द फेस. तो क्वेकिंग का मीन्स होता है शेक विद एंगर. एकदम गुस्से से कांपते हुए, चिल्ला के, रोर करते हुए जनरल ने बोला क्या? गेट आउट. और उसका फेस लाल हो चुका था जनरल का. व्हाट विस्पर्ड चेरविकॉफ. चेरविकॉफ फिर फुसफुसाया क्या? ही वॉज हॉरिफाइड. वो डर चुका था. हॉरिफाइड मीन्स शॉकिंग जेंटली. वो एकदम डर गया. टू सी द जनरल सो एंग्री. जनरल को इतना गुस्से में देख के. समथिंग सीम टू ब्रेक इनसाइड चेरविकॉफ. ऐसा कुछ लग रहा था कि चेरविकॉफ के अंदर कुछ टूट गया. मतलब उसकी भावनाएं बहुत आहत हुई थी. ही स्टम्बल्ड थ्रू द डोर. टम्बल मीन्स क्या होता है? मोमेंटरीली लॉस वंस बैलेंस. कोई अपना अगर संतुलन खो दे तो उसको क्या बोलेंगे? स्टम्बल. जैसे आपके ऊपर कोई गुस्सा करे, आपको ऐसा फील ही ना हो कि यार ये क्या हुआ. सडनली आपका दिमाग काम करना बंद कर देता. वही हुआ इसके साथ. थ्रू द डोर एंड आउट इनटू द स्ट्रीट. और वो गेट के थ्रू उस गली में आ चुका था. एंड ही कुड नॉट सी और हियर अ थिंग. और वो कुछ ना देख पा रहा था ना सुन पा रहा था. एंड ही क्रॉल्ड. क्रॉल मीन्स होता है टू मूव फॉरवर्ड वेरी स्लोली. और धीरे धीरे चलता जा रहा था अलोंग द पेवमेंट, फुटपाथ पर. अ फ्लैट पार्ट बाय द साइड ऑफ अ रोड फॉर पीपल टू वॉक दैट कॉल्ड फुटपाथ. तो फुटपाथ पर वो चलते जा रहा था. ही वॉकड होम. वो चलते हुए घर पहुंचा मैकेनिकली, अपने आप. उसको सेंस में ही नहीं था कि उसके साथ ये क्या हुआ, क्योंकि जनरल ने उसके ऊपर चिल्ला दिया ऐसे. एंड व्हेन ही रीच्ड देयर. और घर पहुंचा. ले डाउन एंड ऑन द सोफा. अपने सोफे पर लेटा. विदाउट टेकिंग ऑफ हिज यूनिफॉर्म. अपनी यूनिफॉर्म भी नहीं उतारी थी उसने और वो मर गया. यानी कि उस एक छींक के बारे में उसने इतना सोचा कि फाइनली सोचते सोचते वो शॉक में चला गया और वो मर गया. भाई ऐसा तो किसी को नहीं करना चाहिए. और ठीक तो बहुत नेचुरली चीज है, हो जाता है. लेकिन चेरविकॉफ जो था वो बहुत ज्यादा सेंसिटिव था. उसने चीजों को बहुत ज्यादा डीपली ले लिया. और वहीं जनरल ब्रिजलॉफ ने भी उसके साथ बहुत
बिहेवियर इतना अच्छा नहीं किया था, जिसकी वजह से वो बहुत ही सैड फील कर रहा था। अगर वो एक बार उसको सेटिस्फाई कर देते कि ये कोई इशू नहीं है, तो शायद वो नहीं मरता। चलिए, तो हमारा जो स्टोरी है वो यहीं ख़त्म होती है। If you like the video, don't forget to subscribe the channel and press the bell icon. Like and share the video with your friends. Thank you so much.